السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. معزز ناظرین اکرام، ہم لوگ احکام رمضان نامی کتاب کا مسلسل درس سن رہے ہیں. آج ہمارے سامنے باب نمبر 15 چیپٹر نمبر 15 تراویح اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یہ عنوان ہے جس کو ہم انشاءاللہ سنیں گے. اصل میں یہ بات عوام میں مشہور ہے کہ تراویح کی 20 رکعتیں ہیں اور 20 رکعتیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باجماعت شروع کی ہیں، اور یہ سنت فاروقی ہے. اللہ کے نبی سے ایسا ثابت نہیں ہے کہ باجماعت تراویح ادا کی جائے، حالانکہ اس کے برعکس، اس کے خلاف باتیں اس سے پہلے آپ کے سامنے جو حقیقت ہے وہ گزر چکی ہے. اس عنوان کو ذرا ہم دیکھتے ہیں اور حقیقت کیا ہے، دلائل کی روشنی میں اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تراویح اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ہمارا عنوان ہے، یہ ہماری ہیڈنگ ہے. تراویح کے مسئلے میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلیفہ ثانی، خلیفہ دوم، نے جب لوگوں کو ایک امام کے تابع کر کے باجماعت نماز تراویح قائم کی تو وہ تراویح کتنی رکعت تھی؟ یہ ایک سوال ہمارے سامنے آتا ہے، اور اس سوال کا جواب لوگ اپنے اپنے حساب سے دیتے ہیں. ہمارے یہاں دلائل کے اعتبار سے انشاءاللہ العزیز آپ صحیح باتیں سنیں گے. الحدیث کا موقف یہ ہے کہ چونکہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفائے راشدین میں سے تھے، اللہ کے نبی کے بعد دوسرے نمبر پر خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، آپ خلفائے راشدین میں سے تھے، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دوسروں سے زیادہ جاننے والے تھے. آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی اور آپ کی وفات کے بعد بھی کتاب و سنت پر پابندی سے عمل کرتی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر 11 رکعت قیام رمضان کا اہتمام کرتے رہے، اس لیے حضرت عمر نے جب آپ کے بعد مسلمانوں کو قیام رمضان کے لیے جمع کیا تو 11 رکعت ہی پر جمع کیا ہے. یہ بات اہل الحدیث کے ہاں مسلم ہے. حضرت عمر کا مقام کیا ہے، ان کا درجہ کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع تھے، آپ کے خلیفہ راشد تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق سے ہٹ کر کے کوئی نیا طریقہ یا نئی کیا بولتے ہیں تعداد آپ قطعاً نہیں جاری کریں گے، یہ ہمارا موقف ہے. اسی لیے حضرت عمر نے جب لوگوں کو جمع کیا اور باجماعت نماز کا اہتمام تراویح کا کروایا رمضان میں، تو آپ نے 11 رکعت ہی پر جمع کیا. اس باب میں جو آج ہمارے ہاں چل رہا ہے، ہم کوشش کریں گے کہ لمبی بحث سے بچتے ہوئے اس مسئلے کو آسان انداز میں سامعین کے سامنے پیش کر سکیں، تاکہ فیصلہ کرنے میں آسانی ہو کہ حقیقت مسئلہ ہے کیا. 11 رکعت تراویح امر فاروقی، 11 رکعت تراویح کیا ہے؟ امر فاروقی ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکم ہے. روایات میں اس کی صراحت موجود ہے، وضاحت موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو 11 رکعت تراویح کا حکم دیا تھا. یہ ایک دم واضح جو ہے یہ معاملہ موجود ہے. روایت دیکھیں گے، صائب ابن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عمر بن خطاب نے عبی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو 11 رکعت نماز پڑھائیں. کون سی نماز؟ رکعت تراویح، قیام اللیل رمضان کا 11 رکعت نماز پڑھائیں. کون بیان کر رہا ہے؟ صائب ابن یزید، صحابی رسول ہیں، جن کو حکم دیا ہے وہ بھی صحابہ ہیں، عبی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ.
फरमाते हैं कारी जो है 100 आयात पर मुश्तमिल सूरत एक रकत में तिलावत करता था, 100 आयात पर मुश्तमिल सूरत एक रकत में तिलावत करता था। यहां तक के हम तूले क्याम की वजह से, लंबे क्याम की वजह से अपनी लाठी पर टेक लगाते थे, इतना लंबा क्याम होता था, और हमारी नमाज आयने फज्र के करीब खत्म होती थी, आयने फज्र के करीब। यह रिवायत मुअत्ता इमाम मालिक की रिवायत है, हदीस की सबसे पहली किताब, सबसे मशहूर मारूफ किताब इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जिसके जमा करने वाले हैं, इस किताब में यह हवाला मौजूद है। इस रिवायत पर गौर करें, सहाबा के पास तरावी के बाद इतना वक्त ही नहीं रहता था कि कोई और नमाज पढ़ सके, पहला पॉइंट। इतनी लंबी नमाज होती थी कि जब रात में क़यामुल लैल होता था उबय इब्ने काब तमीमदारी के जरिए, तो 100-100 आयात पर मुश्तमिल सूरतें पढ़ाते थे एक एक रकात में। रावी साहिब नजीद कहते हैं कि हम लोग जो है तवालत इतनी रहती थी और इतनी लंबी लंबी क्या बोलते हैं रकातें होती थी, हम लोग जो है थक करके अपनी लाठी पर टेक लगा लेती थी। अब आप अंदाजा करें, और यह नमाज खत्म कब होती थी? फज्र के थोड़ा पहले, फज्र के थोड़ा पहले आयन करीब खत्म होती थी। रिवायत पर गौर करेंगे, इमाम मुअत्ता इमाम मालिक की रिवायत है, सहाबा के पास तरावी के बाद इतना वक्त ही नहीं रहता था कि कोई और नमाज पढ़ सकें। इस पर गौर कीजिएगा, बाज़ लोग क्या बोलते हैं, क़यामुल लैल अलग है तरावी अलग है, क़यामुल लैल की रकात 11 रकात है, तरावी की रकात अलग रकात है, 20 रकात है, 21 रकात है, 38 रकात है, 39 रकात है, इस तरीके से लोग बातें करते हैं। इसलिए पहले गौर कीजिएगा, हज़रत उमर ने जो जमा किया 11 रकात पढ़ाने का हुक्म दिया, किसको? उबय इब्ने काब को, तमीमदारी को, तवील रकातें पढ़ाते थे, लोग थक करके अपने असा पर टेक लगा लिया करते थे, और नमाज इनकी कब खत्म होती थी? आयने फज्र के पहले, फज्र के थोड़ा सा पहले। बात क्या समझ में आई? सहाबा के पास तरावी के बाद इतना वक्त ही नहीं रहता था कोई और नमाज पढ़ सकें, वो आयने फज्र के करीब तरावी से फारिग होते थे। ये इस बात की वाज़े दलील है कि वो हजरात रात में दो नमाजें नहीं बल्कि एक ही नमाज क़याम रमज़ान यानी तरावी अदा करते थे। ये बात एकदम बिल्कुल वाज़े है। अब मसला है 23 रकात वाला, जरा उस पर भी गौर कर लें, ये 23 रकात वाला मसला या 23 रकात वाली रकात क्या रिवायत है कैसी? इस बाब में बस यही एक रिवायत होती तो मसला हल हो जाता, लेकिन मामला यह है कि बाज रिवायतों में हजरत उमर की तरफ रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ 23 रकात भी मंसूब हैं कि 23 रकात पढ़ाने का उन्होंने हुक्म दिया है। इसलिए बाज अहले इल्म ने इन रिवायतों से इस्तदलाल करते हुए, इन रिवायतों को दलील पकड़ते हुए यह कहा है कि हजरत उमर ने लोगों को 23 रकात तरावी पर जमा किया था। अब 23 की दलीलें क्या हैं? जरा गौर से देखते हैं। इस बाब में जो दलीलें जिक्र की जाती हैं उनमें सरे फेरिस्त वो रिवायत है जिसे इमाम मालिक ने अपने मुअत्ता में रिवायत किया है। यजीद बिन रुमान कहते हैं कि लोग हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में रमजान में 23 रकात अदा करते थे। यह कौल किसका है? यजीद बिन रुमान का। यजीद बिन रुमान का कौल है कि लोग हजरत उमर के जमाने में रमजान में 23 रकात अदा करते थे, और इससे पहले जो रिवायत गुजरी है मुअत्ताई की, उस रिवायत, वो रिवायत किसकी थी? साहिब बिन यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हु की, कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उबय इब्न काब को और तमीम दारी रजी अल्लाह तआला अन्हुमा को लोगों को 11 रकात पढ़ाने का हुक्म दिया था, जो फज्र तक वो नमाज पढ़ाते थे, फज्र से पहले खत्म करते थे। दो रिवायतें आई, ये रिवायत भी मुअत्ता की, ये यजीद बिन रुमान का कौल है।
लेकिन यह रिवायत सही नहीं है। किसकी? यजीद बिन रुमान का 23 वाली रकात वाली रिवायत सही नहीं है। क्यों? वजह क्या सही नहीं है? क्योंकि इसकी सनद, हदीसों की सनद होती है, उसके अंदर हर तबके में रिजाल होते हैं, आदमी होते हैं जो उसको रिवायत करते हैं, क्योंकि इसकी सनद मुत्तसिल ही नहीं है, मुत्तसिल यानी मिली हुई नहीं है, कटकटी हुई सनद है, मुनखते है। और किसी भी रिवायत के सही होने के लिए जरूरी है कि उसकी सनद मुत्तसिल हो, मिली हुई हो, मुनखते यानी कटी हुई ना हो। मुनखते रिवायत मुहदिसीन क्या ज़ईफ होती है, लिहाजा इस रिवायत से इस्तदलाल करना, इस रिवायत यजीद बिन रुमान के कौल को दलील बनाना मुनासिब नहीं है, क्योंकि इसके बिलमुकाबिल साहिब बिन यजीद की रिवायत जो अभी शुरू शुरू में जिक्र की गई है, साहिब बिन यजीद की 11 रकात वाली रिवायत भी मौजूद है जो सही रिवायत है। यजीद बिन रुमान के बारे में की रिवायत के बारे में अल्लामा आइनी फरमाते हैं, अल्लामा आइनी हनफी एक जय्यद आलिम है, कहते हैं यजीद बिन रुमान ने हजरत उमर का जमाना नहीं पाया, लिहाजा ये रिवायत मुनकते। 23 को दलील मानने वाले लोग जब खुद कह दें कि यजीद बिन रुमान ने हजरत उमर का जमाना नहीं पाया, इसलिए यजीद बिन रुमान अगर बयान करते हैं कि हजरत उमर ने लोगों को 23 रकात पर जमा किया और बीच में उनका कोई वास्ता नहीं ये बयान करने का, तो रिवायत मुनकते है, और मुनकते रिवायत क्या है, ज़ईफ होती है। ये कौन कहता है? अल्लामा आइनी रहमतुल्लाह अलैह। इमाम ज़ैलई भी हनफी इमाम आलिम है, मशहूर मुहक्किक है। इमाम ज़ैलई ने भी इमाम बैहक़ी के हवाले से यजीद बिन रुमान और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान इनक़िता का जिक्र किया है। इमाम ज़ैलई कहते हैं इमाम बैहक़ी के वास्ते से, इमाम बैहक़ी ने कहा है कि यजीद बिन रुमान और हजरत उमर के दरमियान इनक़िता है, सनद मुत्तसिल नहीं है, और इस पर सुकूत इख्तियार किया है, कोई हुक्म इमाम बैहक़ी ने नहीं लगाया है। इब्नुल मुलक्किन ने भी इस रिवायत को मुरसल कहा है, मुरसल बमाना मुनक़ते, कि रिवायत मुनक़ते है, मुत्तसिल रिवायत नहीं है, और मुरसल रिवायत भी मुनक़ते होने के सबब ज़ईफ होती है, बस ये रिवायत सही नहीं है, बस ये रिवायत क्या हुई, सही नहीं है। एक काबिले गौर बात यह भी है कि इस रिवायत में हजरत उमर के हुक्म का कोई जिक्र नहीं, जैसा कि 11 रकात वाली रिवायत में था कि हजरत उमर ने हुक्म दिया उबैय इब्न काब को, तमीमदारी को, कि लोगों को 11 रकात नमाज पढ़ाए रमजान में, इसमें कोई तज़किरा नहीं, बल्कि महज लोगों के अमल का जिक्र है। शेख अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह मुहद्दिस इरशाद फरमाते हैं, हासिल ये कि खुलफाए राशिदीन में से हजरत उमर के ज़माने में हजरत उमर के हुक्म से अमूमन तमाम लोगों का 11 रकात तरावी पढ़ना नहायत सही सनद से साबित है, और आपके ज़माने में आपके हुक्म से अमूमन तमाम लोगों का 23 रकात मई वित्र पढ़ना हरगिज हरगिज किसी सही रिवायत से साबित नहीं है। ये अल्लामा मुहद्दिस मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह, शेख उबैदुल्लाह मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह का ये तहकीकी जुमला है जो आपके सामने नकल किया गया, और हमारे यहाँ साहिब किताब ने दोनों रिवायतें नकल की हैं, और पहली रिवायत बिल्कुल सही है, जो क्या बोलते हैं रिवायत जो है हजरत साहिब बिन यजीद की है, और दूसरी रिवायत जो यजीद बिन रुमान का कौल है वो रिवायत मुनक़ते है, मुरसल है, और मुनक़ते मुरसल रिवायत मुहद्दिसीन के यहाँ ज़ईफ़ होती हैं, इसलिए सही के मुकाबले में उसकी कोई हैसियत नहीं है। बाद लोगों ने एक बात और कही, ज़रा उसको भी सुन लें, पहले 11 फिर 23, पहले 11 फिर 23 क्या मतलब? बाज़ उलमा ने 11 और 23 वाली दोनों ही रिवायतों को तस्लीम किया है, जबकि उसूल ये है अगर एक रिवायत ज़ईफ़ एक रिवायत सही है, ज़ईफ़ को किनारे कर दिया जाएगा, सही को कबूल किया जाएगा, लेकिन बाज़ उलमा हैं कहते नहीं दोनों रिवायतें सही हैं, ठीक है, और इन रिवायात में तत्बीक देते हुए रिवायतों को मिलाते हैं, क्या कहते हैं 11 और 23 में तरतीब साबित करने की कोशिश की है,
बाज़ उलमा ने ये कोशिश की है कि दोनों रिवायतों को जमा कर लिया जाए। कैसे जमा किया, मसलन इमाम बयहक़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इन रिवायात में जमा की एक सूरत ये भी है कि यह तस्लीम किया जाए कि ये हजरात पहले 11 रकात पढ़ते थे, फिर वो 20 रकात और 3 वितर पढ़ने लगे। वल्लाहु आलम, ये जमा करने की एक शक्ल इमाम बयहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किए। लेकिन 11 रकात से 23 रकात की तरफ जाने की वजह क्या थी, सवाल ये उठता है। इसके जवाब में अल्लामा बाजी फरमाते हैं ऐसा लगता है कि हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों को पहले 11 रकात का हुक्म दिया और उसी के साथ उन्हीं नमाज में लंबी किरात का भी हुक्म दिया था, लिहाजा हर कारी हर रकत में 100 आयतें पढ़ता था, क्योंकि अफजल नमाज वही है जो लंबी किरात वाली हो, तूले क्याम वाली हो। लिहाजा फिर लोगों ने उसके एहतमाम में कमजोरी महसूस की तो हज़रत उमर ने उन्हें 23 रकात का हुक्म दिया ताकि क्याम हल्का हो जाए, ताकि क्याम क्या हो जाए, हल्का हो जाए और तूरे क्याम की फजीलत की भरपाई रकात की ज्यादती से हो जाए। ये इमाम बाजी रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात कही है, लेकिन ये महज दावा है। इमाम बयहक़ी ने भी यह बात कही है और इमाम बाजी भी ये बात कहते हैं, लेकिन सिर्फ दावा दावा है, दलील नहीं है। और इन रिवायात में तदबीक देने की एक कोशिश है। दो रिवायतों में तदबीक देना अगरचे एक बेहतरीन मामला है, दो रिवायतें हैं उनको इस तरह तदबीक दे दो, दोनों पर अमल हो जाए, बेहतरीन चीज है, लेकिन इसके लिए यह भी जरूरी है कि दोनों रिवायतें सही होनी चाहिए। यजीद बिन रुमान की रिवायत तो सही नहीं थी इस वाली, जबकि साहिब बिन यजीद वाली रिवायत क्या है, बिल्कुल सही है। तो एक सही को एक ज़ईफ रिवायत को आप तदबीक के पीछे क्यों पड़े हैं, ये उसूल नहीं है। दो सही रिवायतें टकराती तो आप उसमें तदबीक देने की कोशिश करते, यहां ऐसा नहीं है। वाजे है कि एक रिवायत सही है और उसमें 11 रकात का हुक्म है और एक रिवायत में 23 का जिक्र है, सिर्फ हवाला भी नहीं दिया है यजीद बिन रुमान ने, कैसे तो मन ने हुक्म दिया, कहा लोग पढ़ते थे। और यजीद बिन रुमान की रिवायत मुनक़ते है, मुहद्दिसीन के यहाँ ज़ईफ है, इसलिए सही रिवायत को लिया जाएगा और ज़ईफ़ को तर्क कर दिया जाएगा। फिर इन रिवायतों को इस तरह जमा करने में मसला यह भी है कि अगर कोई चाहे तो 11 और 23 की मस्कूरा तरतीब के बरक्स भी दावा कर सकता है कि पहले 23 पढ़ते थे बाद में 11 पढ़ा, ऐसा भी तो कर सकते हैं। शेख अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने यही बात कहकर तदबीक की इस सूरत को रद्द कर दिया है, कहा तदबीक की कोई शक्ल नहीं है। जब आपके पास दलील नहीं है जमा की, आपके पास क्या बोलते हैं दोनों किस्म के क्या बोलते हैं रिवायतों का कोई सबूत नहीं है, तो एक गैर साबित शुदा कौल पर आप दो रिवायतों को जमा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जमा की जो शक्ल आपने बयान की है उसके बरअक्स भी कोई दावा कर सकता है। हज़रत उमर ने पहले 23 पर जमा किया था, बाद में उन्होंने 11 पर जमा कर दिया आसानी करने के लिए, लेकिन ऐसी कोई शक्ल मौजूद नहीं है, इसकी कोई दलील मौजूद नहीं है। सही बात तो यह है कि 11 और 13 रकात से जायद रकात वाली मरफू और मौकूफ तमाम रिवायतें ज़ईफ है। सही बात यह है कि 11 और 13 रकात की जो रिवायतें आती हैं क़ियामुल्लैल की, तरावी की, उनके उनसे जायद रकात वाली जितनी भी रिवायतें आती हैं चाहे वो मरफू हो चाहे मौकूफ बयान की जाती हों, तमाम रिवायतें ज़ईफ है, ये एक हकीकत है। लेकिन बिलफर्ज अगर उसको बितरतीब तस्लीम कर लिया जाए तो अव्वलन इससे 11 रकात तरावी की मशरूयत खुद ब खुद साबित हो जाती है। अगर आप तस्लीम भी कर लें पहले 11 का हुक्म दिया था बाद में 23 किया, इससे मालूम हुआ कि 11 मशरू रिवायत रकात थी। फिर इतना ही नहीं बल्कि इससे 11 रकात का असल और अफजल होना भी साबित होता है, क्योंकि रकात की ज्यादती को सुन्नत या अफजल होने की वजह से नहीं किया गया बल्कि लोगों की तख़फीफ़ और सहूलत की खातिर 23 रकात को इख्तियार किया गया। असल और अफजल तो वही था
जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था और जिसका हुक्म इब्तिदा में हज़रत उमर ने दिया था। लिहाजा यजीद बिन रुमान की रिवायत या इस बाब की, इस मसले की दीगर रिवायतों को अगर तस्दीक सही मान भी लिया जाए तब भी 23 का अदद किसी तरह 11 से अफजल साबित नहीं होता है। ये बात हमें हमेशा जहन नशीन करनी चाहिए। यहां अगर कोई ये कहे कि ठीक है, जब उन्होंने 11 को 23 करके उसी का एहतमाम किया तो क्या हम भी इस पर क्यों ना कायम हो जाएं? क्या ज्यादा इबादत करना अच्छा नहीं है? बड़े उसे ज्यादा रकातें पढ़ना अफजल नहीं है? क्या सलफ के इजाफे को कबूल करना अच्छी बात नहीं है? तो अर्ज है, यह कहा जाएगा कि बाज उलमा ने यह बात भी कही है कि तख़फीफ का यह मामला 23 रकात पर आकर नहीं रुक गया। तख़फीफ का मामला जब था तो 23 पर नहीं रुका है, बल्कि कुछ वक्त के बाद रकात की तवालत की मजीद तख़फीफ करते हुए उनकी गिनती और भी बढ़ा दी गई है। ऐसा नहीं है कि उम्मत ने 23 तक जो है आगे बात खत्म कर दी है, 23 से ज्यादा रकातें भी बाज़ लोगों से साबित हैं। आइए उसको भी देखते हैं, वो हमारा क्या मसला है। सलफ से 23 से ज्यादा भी साबित है। मसलन इब्ने बत्ताल यजीद बिन रुमान की रिवायत को नकल करने के बाद, यजीद बिन रुमान की रिवायत कौन, इसके बारे में मुरसल कहा गया, मुनकते कहा गया, ज़ईफ कहा गया, 23 वाली रिवायत मुअत्ता की, इब्ने बत्ताल उनकी रिवायत नकल करने के बाद क्या कहते हैं, हज़रत उमर ने लोगों को पहले 11 रकातों पर जमा किया जैसा कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था। गौर कीजिएगा, लिहाजा लोग 100-100 आयतें पढ़ते, लंबी किरत करते, फिर हज़रत उमर ने उसे बढ़ाकर 23 कर दिया जैसा कि यजीद बिन रुमान की रिवायत में मौजूद है, गर्चे रिवायत ज़ईफ़ है। सुफियान सौरी, अहले कूफा, इमाम शाफी, इमाम अहमद का यही कौल है। बस मामला इसी पर बाकी रहा यहां तक कि हज़रत अमीर माविया का जमाना आया तो लोगों पर तूले किरत के सबब यह क़याम भी भारी होने लगा, 23 रकात भी भारी होने लगी, तो उन्होंने किरत में मजीद तख़फीफ की और रुकू मजीद बढ़ा दिया। रुकू बढ़ाना यानी रकातें बढ़ाना, रकातें मजीद बढ़ गई, लिहाजा वो लोग 39 रकातें पढ़ने लगे जिसमें वितर की 3 रकातें भी शामिल थी, 36 और 3 वितर, 39 रकात, ये भी साबित है। कितना बढ़ाओगे? असल को बाकी रखना है तो 11 रकातें साबित है, बढ़ाते जाओगे उसकी कोई तादाद साबित नहीं है। फिर मामला इसी पर आकर रुक गया और लोग इसी के मुताबिक अमल करने लगे। इमाम मालिक का यही कौल है, इमाम मालिक का यही कौल है, इब्ने बत्ताल से उन्होंने नकल किया है। अब जो हजरात 11 पर इजाफे को अच्छा और सलफ का अमल करार देकर 11 पर इक्तफा करने वालों को बेअमली और सुस्ती का ताना देते हैं और सलफ के अमल के तारिक बल्कि मुखालिफ करार देते हैं, क्या वो इस दूसरे इजाफे को भी कबूल करेंगे? 23 की बात करने वाले लोग क्या 39 तक जाएंगे, उसको कबूल करेंगे? 23 से ज्यादा अमल तो 39 वाला हो गया, आप 39 की रिवायत को कबूल कीजिए। 11 से भी 23 से बढ़ाकर अपनी तरावी को 39 रकात बना लेंगे? अगर नहीं तो क्यों नहीं? क्या वो अपने बत्ताल के कौल की रोशनी में 39 के बजाय 23 रकात पढ़ने वालों को भी सुस्ती और सलफ के अमल से इनहराफ का ताना देंगे? बात यह भी बनती है भाई, जब लोगों ने 39 तक कर लिया तो 23 पढ़ने वाले काहिल, सुस्त, सलफ के अमल की मुखालफत करने वाले, उसके ऊपर उनके ऊपर तो ही ताना आएगा। बात यह है कि अहले हदीस के यहां 11 रकात तरावी के एहतमाम की वजह यह नहीं है कि 11 का अदद छोटा है, मकसद कतान नहीं है, बल्कि उसकी वजह यह है कि जिस अदद पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशगी बरती है और खलीफे राशिद उमर बिन खत्ताब ने जिसका हुक्म दिया वही औला और अफजल है। अहले हदीस ये नहीं कहते
ग्यारह रकातों पर इजाफा बिदात या गुनाह है, हम ये नहीं कहते, बल्कि वो सिर्फ ये कहते हैं कि ग्यारह रकात तरावी सुन्नत है और अफजल है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के नबी का अमल है और खलीफे राशिद ने उसी पर लोगों को जमा किया है। बाज लोग एक अजीब बात कहते हैं कि 23 रकात तरावी में 11 रकातें आ जाती हैं, लेकिन 11 रकात तरावी में 23 रकात तरावी नहीं आती। आप 23 पढ़ेंगे तो 11 आ जाएगी ऑटोमेटिक, जब आप 11 पढ़ेंगे 23 नहीं आएगी। बाज मुनाजिर किस्म के लोग इस तरह मंतकी इस्तदलाल करते हैं, सुनाई देते हैं। क्या ये हजरत नमाज वित्र के बारे में भी यही मंतकी इस्तदलाल करेंगे कि 5 रकात वित्र में 3 रकात वित्र आ जाती है, 3 रकात वित्र में 5 रकात वित्र नहीं आती है? ऐसा करेंगे? हरगिज नहीं करेंगे। अल्लाहुल मुस्तआन, अल्लाह ताला हिदायत दे लोगों को, है ना। हम बात कर रहे हैं सुन्नत की, हम बात कर रहे हैं साबित शुदा हदीसों की, हम बात कर रहे हैं तरीक़े रसूल की, हम बात कर रहे हैं तरीक़े खलीफे राशिद की, और आप जो है तादाद लेकर के उड़ रहे हो। अमल जब तक सुन्नत के मुताबिक नहीं होगा, अल्लाह के काबिल कबूल नहीं होगा। अमल के कबूल होने के लिए इत्तबाए सुन्नत भी अहम और ज़रूरी है, इसलिए हमें नबी के नक्शे कदम पर चलना है। हमारा मौकफ़ क्या है? साहिब किताब कहते हैं हमारा मौकफ़ क्या है? क़याम रमज़ान के बारे में सही मौकफ यही है कि रात की नमाज आदमी जितनी चाहे पढ़ सकता है। आपके पास टाइम है, दो दो रकात करके आप पढ़ते रहे। अगर कोई शख्स 23 या 39 रकात या उससे कम या जायद किसी भी अदद का एहतमाम करे जो सलफ से साबित हो, तो उस पर कोई मलामत नहीं की जाएगी, उसको बुरा भला नहीं कह सकते हम। नफली नमाज है अल्लाह के बंदे, नफली नमाज के लिए इतना बड़ा झगड़ा कि लोग एक दूसरे को जो है मुर्तद कह रहे हैं, काफिर कह रहे हैं, बायकॉट कर रहे हैं, उसके पीछे नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, क्या क्या जुमले इस्तेमाल किए जाते हैं। एक नफली नमाज है जो बंदा अल्लाह के लिए पढ़ रहा है। अल्लाह के नबी से पूछा गया कि रात की नमाजें कैसी हैं, आपने कहा दो दो रकात हैं, जब सुबह का खौफ हो जाए तो एक रकात पढ़ करके वित्र अदा कर लिया करो। आपने तादाद नहीं बताई। आपके अमल के बारे में अम्मा आयशा से कहा गया, अम्मा आयशा ने कहा मा कान यज़ीदु फी रमज़ान वला फी गैरी अला इहदा अशरा रका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला यह था कि आप रमज़ान में गैर रमज़ान में 11 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे। बात दूसरी सही रवायतों में कि आप 13 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे। यह अल्लाह के नबी से साबित शुदा है। लेकिन अगर कोई आदमी ज़्यादा पढ़ना चाहता है, तूले क़याम नहीं करना चाहता है, मुख्तसर पढ़ना चाहता है, दो दो रकात करके पढ़ता रहे, अल्लाह के नबी ने उसको परमिशन दिया है। हम नफली नमाजों पर कोई ऐब नहीं लगा सकते हैं, लेकिन वो अदद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दायमी एहतमाम और अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हुक्म वाले अदद यानी 11 रकात से अफजल नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि एक अदद जो नबी से साबित है, जो खलीफे राशिद से साबित है, 11 रकात वाला अदद जिसके बारे में अम्मा आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी रमज़ान गैर रमज़ान में 11 से ज़्यादा नहीं करते थे, ये 11 रकात अफजल व बेहतर है। जवाज़ की बात हमारे यहाँ वाज़े है। अले इंसाफ गौर करें, अगर तख़फ़ीफ़ वाले हुक्म का एहतमाम अच्छा है तो अजीमत वाले असल हुक्म का एहतमाम बेहतर क्यों नहीं है? तख़फ़ीफ़ वाला हुक्म आप बात करते हैं तो अजीमत वाला जो अल्लाह के नबी बराबर करते आए हैं उसका हुक्म क्यों नहीं बेहतर है? बल्कि अगर आदमी इस बाब में मज़ीद तहकीक करे मसले तरावी पर, अदद तरावी पर, तो उसे मालूम होगा कि अहले इल्म ने तरावी की रकात के सिलसिले में 10 अदद जिक्र किए हैं उलमा के यहाँ, जिनमें से हर अदद पर सलफ में से किसी न किसी का अमल है। मसलन 41 रकात, 38 रकात, 36 रकात, 34 रकात, 28 रकात, 24 रकात, 20 रकात, 16 रकात, 13 रकात, 11 रकात है। ये अक़वाल है। ये सारे अक़वाल अल्लामा आइनी रहमतुल्लाह अलैह ने उम्दतुल क़ारी शरह सहील बुखारी में जिक्र किया है। फिर उनमें से 23 ही पर इक्तफा और इसरार क्यों किया जाए? सवाल ये 23 ही क्यों? अगर असलाफ से इतने ज्यादा अकवाल 10-10 अकवाल साबित है तो हर एक पर अमल करते रहिए आप। जो 11 को गलत कहता है, क्या वो 23 के अलावा इन तमाम अकवाल को भी गलत कहने के लिए तैयार है?
अगर आप 11 को जो साबित शुदा है उसको गलत कहते, सुन्नत रसूल से साबित है उसको गलत कहते हैं, बकिया अकाल को भी आप गलत बोलेंगे। अगर आप ऐसा करते हैं, आप जसारत कर रहे हैं एक नई शरीयत बनाने की और एक नई चीज़ दीन के नाम पर डालने की। बहरहाल ये सारी गुफ्तगू, ये सारी बातें इस मफरूजा को तस्लीम करते हुए के की गई कि 23 का अदद भी साबित है, वरना तहकीक तो यही है कि 11 और 13 से जायद रकाते तरावी ना नबी से साबित है ना साहबे किराम से। आप असलाफ का कौल जिक्र कर सकते हैं, लेकिन नबी से साबित मानना है तो 13 और 11 से ज्यादा तरावी ना नबी से साबित है ना साहबे किराम से। इन रिवायात की इसनादी बहस के लिए हाशिए में जिक्र की गई हमारी जो किताबें हमने हाशिए में जिक्र की उनसे आप इस्तफादा कर सकते हैं, ऐसा हमारे मौलिफ का और साहबी किताब का कहना है। ये चंद बातें थीं जो हमारे यहाँ इश्कालात पैदा होते थे, रिवायतों से दलीलें पकड़ी जाती थीं, उन सारी चीज़ों का जवाब भी आया, दलीलों की हैसियतें भी आईं और ये मामला साबित हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और साहबा से 11 रकात ही साबित शुदा है या 13 रकात ही साबित शुदा है, उससे जायद ये मरफूअन साबित नहीं है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक पर, आपकी सुन्नत पर और आपके नक्शे कदम पर चलें, उसी में भलाई है, उसी में कामयाबी है। अल्लाह ताला हमें नेक समझ अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।